wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just forgive you, I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I'm gonna be the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that. जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारियों, कैसे आप सब? आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल आरजे व्लॉग्स में। तो फ्रेंड्स, आज पानी गिरा है यार, और रोड पे क्या फॉग है, आगे देखिए। और आप लोग को भी दिखाते, पूरा फॉग दिखाते हैं, मज़ा आ जाएगा आप लोग को देखने में। वीडियो में ऐसी बने रहिएगा कि हम रिसाली में, और एक चीज़ दिखाओ, धुआं निकल रहा है मुँह से यार। तो चलो अभी हम रिसाली का दिखाते हैं, पूरा भिलाई का दिखाते हैं। आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं, और हाँ, वीडियो में बने रहिएगा, मज़ा आने वाला है। मैं डीपीएस चौक वाले रूट पे, और देखो यार फॉग, क्या व्यू आ रहा है, देखो फॉगी फॉग है। I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just forgive you. I just wanna be fine. सुबह से पानी गिर रहा है आज, और सुबह से मौसम खराब था। कल रायपुर में गिरा था, आज यहाँ गिरा है। तो आप लोग को मेन चौक भी दिखाते हैं, डीपीएस चौक चल के। तो ये मेन चौक है डीपीएस चौक, यहाँ से राइट लेके सीधा सेंट्रल एवेन्यू रोड साइड निकाल। इधर साइड देख रहे, फॉगी फॉग है पूरा। अब आपको इधर साइड लेके चलते हैं, और इधर साइड का भी पूरा व्यू दिखाते हैं यार। फॉग फॉग फॉग, क्लो चौक के पास। I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I'm gonna be the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never one. I don't wanna see you. I don't wanna fear you tonight. You don't wanna know me. You just wanna make. और ये अपन आ चुके हैं सेक्टर 5। कुछ दिख ही नहीं रहा है, कुछ भी नहीं दिख रहा है दूर से। और पेट्रोल पंप भी देख लो यार, देखो आई लव भिलाई पूरा ऐसे दिख रहा है। निकाल ले। और इधर साइड भी देख लिया। तो चलो आप लोग को सेक्टर 5 भी दिखा देते हैं यार। सेक्टर 5 का भी पूरा व्यू दिखाता हूँ, इतना मस्त आता है। और यार मेरे चश्मे भी पूरा फॉगी फॉग हो जा रहा है, पूरा चश्मा भी फॉगी फॉग हो रहा है, कुछ दिख ही नहीं रहा है, इसलिए मास्क नीचे करके घूमना पड़ रहा है। मैं सेक्टर 5 पे, और सेक्टर 5 का देखो यार फॉग यार, जहाँ पे वो है वो भी नहीं दिख रहा है, पानी टंकी। और फॉग का जरा देखो, रोड देखो यार, और इधर देखो यार। और इधर पे सब फॉगी फॉग में खेल रहे हैं, खेलने का मजा ले रहे हैं। जल रहा है, और फॉग देखो इधर। चलो आप लोग को और भी जगह लेके चल के दिखाते हैं, पूरा दिखाता हूँ यार आप लोग को। आज पूरा दिखा दूंगा कहाँ कहाँ फॉग और कितना फॉग दिख रहा है, मज़ा आ जाएगा देखने में आप लोग को भी। चलेगा सेक्टर 5 आने में मज़ा आ जाता है यार, यहाँ के जो बनाए हैं ना, मज़ा आ जाता है देख के। चलो आप लोग को दिखाते हैं। पूरा ग्राउंड भी नहीं दिख रहा।
कैमरे में तो दिख भी जा रहा है, लेकिन हम लोग जो देख रहे हैं ना उससे तो नजर ही नहीं आ रहा है भाई। और यार फॉग देखो यार, ये देखो फॉग पीछे, इधर साइड देखो। चलो आगे आप लोग को और भी दिखाते। तो ये फॉग like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength, now I'm the. चलो आप लोग को वाले फ्लाईओवर में ले जाके दिखाते, और आप लोग को इधर से भी फॉग दिखाते पूरा। वैसे चालू हो चुका है, 4 वाला ब्रिज है, तो चल के आप लोग को दिखाते पूरा ऊपर से ब्रिज, और दिखाते पूरा फॉग, कितना फॉग है। We'll be driving down the state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way. इस टाइप का पूरा फॉगी फॉग है, इधर है, इधर भी देख लो, और आप लोग को इधर भी दिखा देते हैं। ये देखो पूरा फॉग इधर साइड में। तो चलो यार आप लोग टाइम लैप्स थोड़ा एंजॉय कर लो, आप लोग टाइम लैप्स देख लो थोड़ा सा। I don't wanna see you, I don't wanna hear you tonight, I don't wanna fight you, you don't wanna know if I feel alright, I don't wanna just forgive you, I just wanna be fine, yeah, I've been waiting for a second and your heart is out of sight, I just wanna feel mine. Hey you, व्यू इधर से क्या व्यू है। तो यार आप लोग को टाइम लैप्स भी दिखा दिए हैं, और चल के और भी जगह दिखाते हैं अभी आप लोग को। यार बहुत ही ज़बरदस्त है, तो चल के और दिखाते हैं आप लोग को बहुत सारे जगह। ये पूरा सेक्टर 4 वाला ब्रिज है। like you, be strong to hold the powers of the sun. आप लोग को यार 2 ब्रिज और है, वहाँ भी लेके चलते हैं यार, बेहतरीन बेहतरीन दिख रहा है, तो चलो। We'll be driving down the state, yeah. Looking around for the next crowd, yeah. Going our own way, trying to find a new route. मौसम में फॉगी मौसम में चल के समोसा और थोड़ा जलेबी खाया जाए, और बहुत मन कर रहा है। सेक्टर 6 अभी चलते आप लोग को दिखाते, सेक्टर 6 में खाते हैं। ये रहा जलेबी, और खाते जलेबी। मैंने समोसा और जलेबी खा लिया है। वैसे यार बहुत ज़्यादा भीड़ था, इसलिए आप लोग को दिखा नहीं पाया, तो चलो चलते और भी लोकेशन है उसको दिखाते हैं फॉग का। तो अपन आ चुके हैं, नगर वाला फ्लाईओवर है, और यहाँ पे देखो यार फॉग। Like you, be strong to hold the powers of the sun. To dream, believe in strength, now I'm the only one. वहीं से ब्रिज पे, अब आप लोग को वहीं से ब्रिज का भी दिखा देते लाइटिंग के साथ। वैसे यार इधर साइड का लाइटिंग यार पता नहीं खराब हो गया शायद, इधर साइड का लाइटिंग ही जल रहा है। Like you, be strong to hold the powers of the sun. देख लो यार लाइटिंग है फॉग।
आज का व्लॉग यही एंड करते। कैसा लगा आप लोग को पूरा भिलाई फॉगी फॉग में? तो आज का व्लॉग यही एंड करते। कैसा लगा आप लोग को व्लॉग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। आज का व्लॉग यही एंड करते। मिलते हैं नए सफर में एक नए व्लॉग में। टिल देन बाय बाय, टेक केयर।